भैया मेरी नज़र में तो सीमा भी ऐसी ना है, लेकिन एक कहावत है हमारे यहाँ पे कि बच्चे तो अपने हों, काले हों, कबड़े हों, कैसे भी हों, रेटू सेटू हग्गू मुत्तू सब अच्छे लगे, लुगाई तो पड़ोसी की अच्छी लगे। देखो नॉर्मल सी बात है भैया, लुगाई तो दूसरे की भावे, चाहे कैसी हो, फिर काली हो, मोटी हो, पतली हो, लेकिन बहू तो दूसरे की। भाई फलाने की बहू बड़ी जोर की है, अड़ जा टाइम जा, भाई फलाने की बहू जा रही है, देखो कैसी मलूक लगे। तो यही सीन चल रहा है भैया, वो भी दूसरे की बहू है, क्यों ना पसंद आएगी पब्लिक को। बाकी अदरवाइज मुझे तो कोई इतनी हूर की परी वो लगी ना, शिकल सूरत में भी इतना ना है कि भैया कि बिल्कुल हूर की परी है, आसमान से उतर ही आई है अप्सरा।